वेलकम टू आस्क मी व्हाई सीरीज। क्या कभी सोचा है आपने टाइफाइड, निमोनिया, ट्यूबरक्लोसिस, कॉमन कोल्ड, चिकनगुनिया, मलेरिया, इन सभी बीमारियों में अक्सर बुखार क्यों आता है? हम गौर करते हैं कि चाहे किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो, हमेशा एक सिम्टम आपको कॉमन देखने मिलेगा, वो है बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है, जिसको हम बोलते हैं फीवर आना कहते हैं, बुखार का आना कहते हैं, और मेडिकल टर्मिनोलॉजी में इसको हम पायरेक्सिया कहते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है, क्या पायरेक्सिया या फीवर अपने आप में एक बीमारी है? तो एक बात क्लियर कर लीजिए कि पायरेक्सिया या फीवर अपने आप में एक बीमारी नहीं है, बल्कि ये एक यूजफुल सिम्टम है। जी हाँ, बिल्कुल सही, यह एक यूजफुल सिम्टम है। दरअसल बॉडी में जब कभी इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरिया या वायरस ग्रोथ कर रहे होते हैं, या कोई प्रोटोजोल इन्फेक्शन होता है, तो बॉडी को उस इन्फेक्शन से बचने के लिए कॉम्बैट करना पड़ता है WBCs को, और पूरे इम्यून सिस्टम को जो है वो उन बैक्टीरिया के खिलाफ अपने आप को तैयार करना होता है। वैसे में बॉडी उन बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकने के लिए टेम्परेचर को हायर कर देती है। जैसे ही बॉडी का टेम्परेचर हायर साइड जाता है, वैसे में प्रोटोजोल ग्रोथ, वायरल ग्रोथ और बैक्टीरियल ग्रोथ जो है वो कम होने लगती है, और हमारे इम्यून सिस्टम को उन पर अटैक करने के लिए मौका मिलता है। तो बॉडी अपना थर्मोस्टेट जो है वो बढ़ा लेती है, और ऐसा हाइपोथैलेमस के इंडक्शन से होता है। हमारे शरीर का टेम्परेचर मेंटेन करने में हाइपोथैलेमस सबसे इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है। और होता यह है कि नॉर्मली हमारी बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस होता है, जिसको हम 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट कह सकते हैं। लेकिन जब कभी इन्फेक्शन होता है, तो वैसी सूरत में बॉडी अपना थर्मोस्टेट हायर साइड सेट करती है, तो वैसे में बॉडी 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर टेम्परेचर को लेकर जाती है, जिसको हम बोलते हैं फीवर का आना कहते हैं। असल में बुखार का आना बॉडी के डिफेंस सिस्टम का एक पार्ट है। तो कभी बुखार आता है तो बुखार अपने आप में बीमारी नहीं होता है, बीमारी होती है उसके पीछे का इन्फेक्शन। अक्सर एक बड़ी गलती लोग करते हैं कि लोग एंटीपायरेटिक मेडिसिन ले लेते हैं, जो बुखार को दबाने वाली दवा होती है, लेकिन साथ में इन्फेक्शन के कारण का पता नहीं लगाते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि किसी भी तरह का इन्फेक्शन होने पर प्रॉपर जांच कराना चाहिए, और इन्फेक्शन को पहचानने के बाद एंटीबायोटिक, एंटीवायरल मेडिसिन जो डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं, उन मेडिसिन को सही डोज में लेना चाहिए। तो एंटीपायरेटिक दवाएं केवल सिम्टोमेटिक रिलीफ के लिए होती हैं, वो इन्फेक्शन को दूर नहीं करती हैं। एंटीपायरेटिक दवाएं वे दवाएं होती है जिनका उपयोग हम बुखार को कम करने के लिए करते हैं। याद रखिएगा, बुखार एक बीमारी नहीं है, बल्कि बॉडी का एक यूजफुल सिस्टम है, जो हमें इन्फेक्शन से बचाने में हेल्प करता है।